तो ये लड़का तुम्हारी तरह यूट्यूब पे एक वीडियो देखता है जिसमें कि आईफोन के बॉक्स का अगर नीचे वाला हिस्सा काटो तो उसमें से एक कवर निकलता है। ये लड़का इस वीडियो पे बिल्कुल भी यकीन नहीं करता है और पहुंच जाता है आईफोन के शोरूम में और अपना आईफोन लेके आ जाता है। तो ये लड़का आईफोन लाने के बाद अपना आईफोन निकाल लेता है। आईफोन निकालने के बाद ये चाकू निकालता है। तो क्या इस लड़के का भी वही कवर निकलेगा उसे देखने से पहले? तो भाई लोग, मेरा चैनल कुछ दिन से डाउन चल रहा है, तो प्लीज जितना हो सके शेयर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और साथ के साथ सब्सक्राइब भी कर लेना प्लीज भाई। लड़का उस डिब्बे को काट लेता है। ये लड़का देखता है उसमें आईफोन का कवर निकला है और आईफोन में तो बिल्कुल